बरसात के दिन आए, मुलाकात के दिन आए। अस्सलाम वालेकुम। क्या ख्याल है इस मौसम में क्या करना चाहिए? नज़र नहीं आ रहा बारिश हो रही है, मैं बारिश में नहा रहा हूँ, तो मोन्टाज बनाना चाहिए नहीं? मुझे लगता है बनाना चाहिए क्योंकि मौसम बड़ा अच्छा है और मुझे बारिश बहुत ज़्यादा पसंद है। एक मोन्टाज हो चुका है, दूसरा बना लेते हैं यार। बारिश काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी अच्छी हो रही है, तो अपने लॉन का मोन्टाज बनाता हूँ। बस ये काफ़ी होगा, बाहर कहीं नहीं। तो देखते हैं। ये हालत हो गई है, मैं सारा भीग चुका हूँ मैं, और इसके बाद मैं बीमार हो गया। तो क्या बात है भाई। तो इसके बाद भी लाइक्स ना मिले, व्यूज़ ना मिले, तो क्या करना चाहिए मुझे तो समझ नहीं आ रहा। तो बस अभी जाके एडिट करना है मुझे, उसके बाद देखते हैं।